बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुमरा टेक्निकल टीवी देखने वाले तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। फ्रेंड, बहुत से दोस्तों ने सवालात किए कि फ़्रिज की गैस कितने अरसे बाद लीक होती है, तो मैंने सोचा कि एक मुकम्मल वीडियो बनाकर आपके साथ ये इंफॉर्मेशन जो है डिटेल के साथ शेयर की जाए। तो आज का हमारा टॉपिक यही है कि फ़्रिज की गैस कितने अरसे के बाद लीक होती है। तो आज की वीडियो में हम इस बारे में मुकम्मल जानेंगे और आपके साथ शेयर भी करेंगे और इसके अलामात भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों ये देख लें, फ्रिज की गैस जो है वो चार्ज हो रही है। इस टाइम एक फ्रिज की हम गैस चार्ज कर रहे हैं और ये फ्रिज कितना चल के आया है। कमो बेश ये फ्रिज जो है दोस्तों पेल कंपनी का है और ये कस्टमर के कहने के मुताबिक कम से कम ये 12 से 13 साल तकरीबन ये चल के आया है फ्रिज हमारे पास। तो इसकी पहली दफ़ा ही गैस दोस्तों लीक हुई है और इसकी गैस जो है वो इसका इंटरनल कंडेंसर, दूसरे लफ्ज़ों में सादा लफ्ज़ों में यानी कि बॉडी कंडेंसर जो होता है वो लीक हुआ है। तो उसको हमने रिप्लेस किया, उसके बाद इसकी गैस दोस्तों चार्ज कर दी है। तो ये देख लें अंदर इसका एवापोरेटर जेन्युइन ही चल रहा है। तो आजकल जो न्यू मॉडल हैं उनकी औसत एवरेज जो है दोस्तों गैस लीक होने की या उसकी एवापोरेटर की या कंडेंसर की, क्योंकि वो लोहे में आ रहे हैं और एवापोरेटर जो हैं वो पहले की निस्बत अब थोड़े हल्के बनाने शुरू कर दिए हैं सब कंपनी में। तो वो कम बेश दोस्तों तकरीबन 3 साल 4 साल हद से हद तकरीबन 5 साल के अरसे के मुताबिक के बाद दोस्तों कहीं ना कहीं से लीकेज का सामना हमें करना पड़ता है। तो ये तो होगी आपकी बात, आपका माइंड क्लियर हो गया होगा। तो अब गैस किन चीज़ों में होती है इस बारे में काफ़ी सारी वीडियो 2-3 मेरी पहले बनी हुई हैं, उनके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, अगर आप विज़िट करना चाहें तो आप कर सकते हैं। ये जो आपको पीछे कंडेंसर नज़र आ रहा है इनके अंदर नालियाँ होती हैं या अंदर वेपरेटर में जो आपको नालियाँ नज़र आती हैं दोस्तों, इन सारी चीज़ों में गैस सर्कुलेशन करती है और वर्क करती है। ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये होता है बॉडी कंडेंसर यानी कि इंटरनल कंडेंसर जो लीक हुआ था उसके मुतबादिल हमने इसके पीछे डबल कंडेंसर लगा दिया। तो अब उसका राब्ता ख़त्म हो गया या क्योंकि लीक हो गया और ये जो है एक पहले लगा होता और एक ये पीछे लग कर ये डबल हो गया और हमारी फ्रिज जो है दोबारा से काम करने लग गई और तैयार हो गई। उम्मीद करता हूँ ये शेयरिंग आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।